अस्सलाम वालेकुम सर।
السلام عليكم. وعليكم ما السلام. شاء الله، صبح صبح آپ لوگ اٹھ گئے ہیں. 6 o'clock کے لیکچرز ہو رہے ہیں، ہیں مطلب 8 o'clock کے. میں کہوں 6 بجے کون اٹھ کے لیکچر سر دے رہے تھے؟ میرے تو 6 ہی بجے ہوتے ہیں نا اس ٹائم پہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آپ پڑھے لکھے بچے ہیں بھائی، ہم لوگ اچھا سر، تھوڑے میرا آپ تگڑے. سے ایک کوشچن ہے جی بولیں. سر. اس دن آپ نے مطلب 2 لیکچرز پہلے ایک بات بتائی تھی کہ کیتھیٹر جو انسرٹ کرتے ہیں وہ مطلب لیگ وین کے تھرو کرتے ہیں، لیکن میرے فادر کا نا بائی پاس ہوا ہوا ہے، تو ان کا نا ریسٹ میں جو مطلب ریڈیل وین کے تھرو ہوا ہوا ہے، تو اس کو تھوڑا ایکسپلین کریں گے آپ؟ مطلب ریڈیل وین کے تھرو کیوں ہے، مطلب ڈاکٹرز نے لیگ وین کے تھرو ان کا نہیں کیوں کیا، کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ پاکستان میں تو لیگ وین کے تھرو ہوتے ہیں نا، لیکن موسٹلی پاکستان میں نہیں، ہر جگہ پہ کیا نام ہے، موسٹ کامنلی نا کیا نام ہے کہتے ہیں پاکستان، آئی ڈونٹ نو، چلو باہر کا تو مے بی یو نو ویری ویل، لیکن موسٹ کامنلی نا فیمنل اپروچ یوز کی جاتی ہے. بٹ ریڈیل کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایک تو آپ کی بلیڈنگ نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، آپ کا اگر بلیڈ ہو رہا ہے تو آپ کو کنٹرول کرنا ایزی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ اسمالر ہے ایز کمپیئر ٹو فیمنل، ٹھیک ہے. تیسری بات یہ ہے کہ وہاں پہ آپ پریشر ایزیلی اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ اس کو آپ کیا نام ہے وہاں بلیڈنگ کو اسٹاپ کر سکیں، وہاں پہ آپ اس کو مینوور کرنا ایزی ہوتا ہے، کیونکہ اور اس کے بعد پھر جب آپ نے فیمرل سے جانا ہے نا اوپر آپ کے ایورٹا تک، ٹھیک ہے، تو آپ کو ایک لمبا کورس کور کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے، ایز کمپیئر ٹو ریڈیل، ٹھیک ہے، جب آپ ریڈیل سے جاتے ہیں تو وہ آپ کو چھوٹا کورس کور کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں پھر کنٹراسٹ کی اماؤنٹ بھی کم چاہیے ہوتی ہے آپ کو، ٹھیک ہے. تو دونوں کے ہی ڈرا بیکس بھی ہیں اور دونوں کے ہی ایڈوانٹیجز بھی ہیں، تو اٹ آل ڈیپینڈس آن دا پیشنٹ کہ وہ پیشنٹ کون سی اپروچ یوز کروانا چاہتا ہے اور ساتھ ڈاکٹر کس میں ایکسپرٹ ہے، ٹھیک ہے. تیسرا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پیشنٹ کی حالت دیکھتے ہوئے کون سی اپروچ یوز کی جانی چاہیے وہ بھی میٹر کرتا ہے. اوکے، اور کسی کا کوئی کوئسچن؟ ملائکہ بجی کیسی ہیں آپ؟ جی سر ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ میں بہت برا، تم لوگوں کو پتا نہیں لگا آگے سے ہنس رہی ہے. اے یار، یہ صبح صبح اٹھ کے لیکچر لینے والا کام میں نے بڑا اوکھا روزوں میں، اللہ کی قسم مت بچاتی ہے. تم لوگ کون سا اٹھے ہوتے ہو؟ میرا اپنا بھائی ہے وہ، جناب جی کیا بات ہے، مجھے ادھر سے لیکچر آن کیا، ادھر سے بھائی یہ اوپر گیا اپنے کیا نام ہے بلینکٹ، بس ہو گیا. پھر جب اٹینڈنس کا ٹائم آتا ہے اس کو ایک فون آتا ہے، وہ اٹھ کے کہتا ہے پریزنٹ سر. چلو جی، سب تو سیم نہیں ہوتے، سب سیم نہیں ہوتے، لیکن یہ 80% عوام یہی کر رہی ہے، مجھے پتا ہے، اسی لیے میں بیچ بیچ میں اٹھا لیتا ہوں. سر آپ کی کلاس سے پہلے بھی ہم نے 2 کلاسز اٹینڈ کی. اوبویسلی سر، وہ سو کے کیا نا، پکی بات ہے. ملائکہ تو سوئی ہوئی تھی جا کے. کس کس چیز کی کلاس تھی ملائکہ، مجھے یہ بتاؤ. سر ای بی پی کی تھی، میموگرافی کی کلاس. ای بی پی کی اتنی صبح صبح کلاس، اتنے گھٹیا سبجیکٹ کی صبح صبح کلاس لیتے ہو؟ جو میرے سیکشن میں وہ صحیح رہ گئے ہیں. ہمارا کتنے بجے، 2 بجے لیکچر ہوتا ہے میرے خیال سے، نہیں 1 بجے، ہاں 1 بجے لیکچر ہوتا ہے، صحیح ہے نا سر؟ رمضان میں 1 بجے، اس کے بعد پھر چھٹی ہوا کرے گا. ہاں چلو، ویری گڈ، بہت اچھا ٹائم ہے. چلو جی بھائی، آج کا لیکچر چھوٹا سا ہے، بڑا سیدھا سیدھا سا لیکچر ہے، صرف امیج انٹینسیفائر کے اوپر ہے کہ امیج انٹینسیفائر جو ہے وہ کیسے کام کرتا ہے، ٹھیک ہے. چلو جی، آج لو یہ زوم کو کیا ہو گیا. ہاں جی، اچھا آپ لوگوں کو یہ تو پتا ہے نا کہ کیا نام ہے، جو سمپل ایکس رے امیجنگ سسٹم ہے اس کے اندر آپ پاس کیا یوز ہوتا ہے، کیسٹ، ٹھیک ہے، یا کیسٹ یا پھر امیج ڈیٹیکٹر اگر آپ ڈائریکٹ ریڈیوگرافی میں جا رہے ہو، یعنی کہ اگر آپ کیا کہتے ہیں کمپیوٹرائز ریڈیوگرافی سی آر میں جا رہے ہو تو وہاں ہوتی ہے کیسٹ، ٹھیک ہے،
और अगर आप डीआर में जा रहे हो डिजिटल रेडियोग्राफी में, तो वहां पे डिटेक्टर लगा होता है जिसके साथ लगी होती है एक वायर, वो वायर कनेक्ट होती है डायरेक्ट कंप्यूटर के साथ, आप उधर से एक्सपोजर देते हो तो जो एक्सरे का इमेज है ना वो डायरेक्ट आपकी स्क्रीन पे शो हो जाता है, आपको ना कैसेट निकाल के उसको रीड नहीं करवाना पड़ता, ठीक है? यस सर। अब उसके बाद अब आप आ जाओ फ्लोरोस्कोपी में। फ्लोरोस्कोपी में आपको क्या चाहिए, आपने देखना है डायरेक्ट इमेज ऑन द मॉनिटर, ठीक है, और रियल टाइम इमेज। रियल टाइम इमेज का क्या मतलब होता है कि जो इमेज है आपका वो मूव कर रहा है, जो भी प्रोसेस आपके बॉडी के अंदर चल रहा है, जिस बॉडी पार्ट को आप इमेज कर रहे हैं उसकी मूवमेंट प्रॉपरली शो हो कि वहां पे क्या चल रहा है इन द मीन टाइम, ठीक है? मतलब यार अगर फॉर एग्जांपल आप 11:05 पे एब्डोमेन के इमेज कर रहे हो और आपने क्या नाम है कोई उसको ऐसी चीज इंजेस्ट करवाई है पेशेंट को, ठीक है, जो कि रेडियो पैक है जो आपको नजर आ सकती है, ठीक है, तो वो आपको पता चले कि वो स्टमक के अंदर है या स्टमक से आगे स्मॉल इंटेस्टाइन में मूव कर रही है, दैट्स कॉल्ड रियल टाइम इमेजिंग, ठीक है? तो आपको रियल टाइम इमेजिंग के लिए अगर आप उसके लिए कैसेट यूज करोगे, ठीक है, तो उसको तो आपको बार बार रीड करवाना पड़ता है, आप रियल टाइम इमेज नहीं ले सकते। सिमिलरली अगर आप फ्लैट पैनल डिटेक्टर यूज करोगे, ठीक है, तो वो मूवेबल नहीं होता, ठीक है, आपको बार बार जाके क्या नाम है उसको करना पड़ेगा आगे पीछे, ठीक है, और फिर आपको अपने स्पेशलाइज्ड ऑर्गन के पास लाना पड़ेगा, फिर आपको दोबारा एक्सरे दोगे, ठीक है, क्योंकि कॉन्टिन्यूस एक्सपोजर आपको एक्सरे के अंदर नहीं प्रोवाइड किया जाता, ठीक है? ये सबसे बड़ा क्या नाम है मसला है कि एक्सरे के अंदर अगर आपको इंटेंसिफायर भी लग जाए बट कॉन्टिन्यूस एक्सपोजर जब तक नहीं होगा तो यू कांट सी ए रियल टाइम इमेज, ठीक है? यस सर। अच्छा जी, अब इमेज इंटेंसिफायर काम कैसे करता है? The X-ray beam emerging from the patient enters the image intensifier and is detected and converted to visible light by cesium iodide fluorescent layer, ठीक है? Image intensifier की layers होती हैं, वो next slide में भी बताता हूँ कौन-कौन सी होती हैं, ठीक है? वो क्या कहते हैं कि X-ray beam जो patient से emit हो रही है, ठीक है? क्योंकि fluoroscopy के अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि वो fluoroscopy कह रहा हूँ जो आपकी fluoroscopic machines होती हैं, ठीक है? चाहे वो fluoro हो रही है या फिर आपकी angiography में use हो रही है, X-ray tube नीचे होती है और intensifier ऊपर वाली side पर होता है, और एक्सरे में इसका ऑपोजिट होता है, आपकी ट्यूब अपर साइड पे होती है और जो डिटेक्टर है वो लोअर साइड पे होता है, ठीक है? ये बात पता है आप लोगों को क्या? नहीं? यस सर पता है, ठीक है। अब वो क्या कह रहे हैं कि एक्सरे जो बीम है जो पेशेंट के अंदर से निकल के आपके इंटेंसिफायर के ऊपर फॉल कर रही है, ठीक है, वो किस में कन्वर्ट होती है? विजिबल लाइट के अंदर, किससे? सीजियम आयोडाइड की फ्लोरोसेंट लेयर होती है इंटेंसिफायर के अंदर, उसके थ्रू। The visible light image is converted into an electron by a photocathode, ठीक है? जो visible light produce हुई X-rays का input phosphor पे strike करने के वजह से उनको फिर आगे convert किया जाता है photocathode के through into an electronic beam, ठीक है? उससे आगे लगे होते हैं focusing electrodes in the tube जो accelerate करते हैं और minify करते हैं, minify का मतलब confine कर देना in a shorter space, ठीक है? Confine कर देना in a shorter space, ठीक है? Focusing electrons, electrodes लगे होते हैं जिनके ऊपर positive charge होता है, जो कि repulsion create करते हैं आपके photo electrons के लिए जो photo cathode से produce हुए हैं, और उनको confine कर देते हैं एक जगह पे। Confine means यानी कि जैसे आप light को अगर एक nearby area पे डालोगे, ठीक है, तो वो उसकी beam जरा confined सी होती है और intense होती है, ठीक है? जितनी दूर area पे डालोगे उतनी ज्यादा वो क्या नाम है diverge करेगी और उसकी intensity कम हो जाएगी, ठीक है? इन द सिमिलर फैशन, ठीक है, जो आपका फोकसिंग इलेक्ट्रोड्स है ना, वो आपके जो इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हुए होते हैं उनको कन्फाइन करते हैं शॉर्टर एरिया पे, ठीक है, और आगे आउटपुट फॉस्फोर के ऊपर उसको फॉल करवाते हैं। द आउटपुट फॉस्फोर स्क्रीन कन्वर्ट्स द इलेक्ट्रॉन इमेज बैक इनटू अ स्मॉलर एंड ब्राइटर विजिबल इमेज, ठीक है? कुछ इस तरह प्रोसेस चलता है। यहां से एक्सरेस आई, इनपुट फॉस्फोर पे स्ट्राइक किया, इनपुट फॉस्फोर ने इनको कन्वर्ट किया लाइट फोटॉन्स में, ठीक है? लाइट फोटॉन्स स्ट्राइक किए फोटो कैथोड पे, उन्होंने लाइट फोटॉन्स को अगेन कन्वर्ट किया इलेक्ट्रॉन्स के अंदर। अब ये आपके पास लगे हुए ब्लैक स्ट्रिप्स, इनको कहते हैं फोकसिंग लेंस या फोकसिंग इलेक्ट्रोड्स, ठीक है? ये क्या कर रहे हैं, देखो ये लाइंस भी शो कर रही है कि ये आहिस्ता आहिस्ता कन्फाइन करते जा रहे हैं फोटो इलेक्ट्रॉन्स को टू ए स्मॉलर एरिया, ठीक है, मिनीफाई कर रहे हैं। अब आगे क्या कर रहे हैं, आउटपुट फॉस्फोर के ऊपर उसको स्मॉलर एरिया में फॉल करवा रहे हैं। देखो इतने बड़े एरिया से प्रोड्यूस करवा के छोटे से एरिया में फॉल करवा रहे हैं, उसका क्या फायदा हो रहा है कि आपको एक स्मॉलर इमेज मिल रहा है एक लार्जर ऑर्गन का, बट वो क्लियर है, ठीक है, और उसकी रेजोल्यूशन बहुत अच्छी है, ठीक है? अगर इतने ही एरिया से निकले हुए आपके फोटो इलेक्ट्रॉन्स को इतने बड़े एरिया पे ही अगर वो इमेज को शो करवाएंगे ना, तो उसकी रेजोल्यूशन पुअर होगी, पिक्सल्स आउट हो जाएंगे, ठीक है? समझ आई है कि आपके इमेज इंटेंसिफायर में क्या प्रोसेस चल रहा होता है? यस
अच्छा जी, उसके बाद हम चलते हैं जी इनपुट लेयर। इनपुट लेयर किस चीज से बनी होती है? इनपुट लेयर इज मेड अप ऑफ फोर डिफरेंट कंपोनेंट्स, द इनपुट विंडो, सबस्ट्रेट, इनपुट फॉस्फोर एंड फोटो कैथोड। ठीक है, इन दोनों को मिला के उसने कहा है इसको हम इनपुट लेयर बोलते हैं। ठीक है, इनपुट लेयर में इनपुट फॉस्फोर, सबस्ट्रेटम और उसके बाद फोटो कैथोड। ठीक है, फर्स्ट एक्सरे स्ट्राइक द इनपुट विंडो विच इज मेड ऑफ स्मॉल कर्व थिन लेयर ऑफ मेटल और ग्लास। नेक्स्ट द बाईपास थ्रू ए 0.5 मिलीमीटर थिक एल्युमिनियम सबस्ट्रेट लेयर एंड इनपुट फॉस्फोर लेयर where they are converted into light photons. ठीक है, इनपुट विंडो, उसके बाद क्या नाम है सबस्ट्रेट के लिए, फिर इनपुट फॉस्फोर, इसके अंदर पास करके वो लाइट में कन्वर्ट हो जाते हैं। उसके बाद आता है जी फोटो कैथोड। फोटो कैथोड इज अ फोटो एमिसिव मेटल जो किससे बना होता है, एंटीमनी और सीजियम के कंपाउंड्स को मिक्स करके। ठीक है, क्या करता है, रिसीव लाइट फ्रॉम इनपुट स्क्रीन। ठीक है, इनपुट स्क्रीन से जो लाइट मिलती है उसको क्या करता है, फ्री अप इलेक्ट्रॉन्स में कन्वर्ट करता है। और सिंगल एक्सरे फोटॉन्स के क्या नाम है डिटेक्शन के बाद बहुत सारे फोटो इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होते हैं। फॉर एग्जांपल वो कहता है कि अगर 60 kVp के एक्सरे फोटॉन्स ने स्ट्राइक करके लाइट प्रोड्यूस की है, ठीक है, तो उससे क्या नाम है 200 फोटो इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस होंगे। ठीक है, इसका क्या मतलब है कि एक के बदले में थ्री टाइम्स, फॉर एग्जाम्पल अगर एक 1 kVp की एक्सरे यूज किया गया तो उसके बदले में आपको क्या नाम है 3 फोटो इलेक्ट्रॉन्स की प्रोडक्शन मिलेगी ऑन फोटो कैथोड। ठीक है, अब एक बात जरा गौर से सुन लो, जो वो बात कर रहे हैं ना, वो बात कर रहे हैं यहाँ से फोटो इलेक्ट्रॉन्स की, साथ किसको वो मिला रहा है, एक्सरेज को। ठीक है, ये बात क्लियर रखना कि वो फोटो इलेक्ट्रॉन्स की बात कर रहे हैं। अगर वो करेगा ना बात आपके फोटोन्स की, सिंपल फोटोन्स की, तो एक एक्सरे से ना लाखों फोटोन्स प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, ये तो हंड्रेड्स में प्रोड्यूस हो रहे हैं ना फोटो इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, जब वो दो चीजों को रिलेशन में लाएगा, एक्सरेज और फोटॉन्स, तो एक एक्सरे से 1 lakh टाइम्स फोटॉन प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, मतलब 1 एक्सरे इक्वल्स टू 1 lakh फोटॉन्स, जब वो एक्सरेज को रिलेशन में लेके आएगा फोटो इलेक्ट्रॉन्स के। ठीक है, तब क्या होगा, 1 एक्सरे इक्वल्स टू 3 to 4 फोटो इलेक्ट्रॉन्स। ये बात समझ आई है या दोबारा समझाऊं? आ गई है सर। आ गई है सर। समझ आ गई है? यस सर। यस सर। अथर, अथर इकबाल, यस सर, काके समझ आ गई है? जी सर। दाऊद, यस सर। बेटा जी समझ आ गई है आपको? यस सर। मैंने जब पूछना है फिर मुझे ये ना कहना सर उस टाइम मैं क्या ना मैं ऐसे था तो वैसे था। ठीक है, अभी क्या पूछ लो, अभी क्लियर आउट कर लो। महा, महादील, महादील आर यू देयर? यस सर। हैव यू गॉट माय पॉइंट और नॉट? यस सर। ये अभी आपके 9 hours का different time है ना? Sorry भी हो, पता लग रहा है। I'm so sorry, I'm trying कि मैं अच्छे से सुनूं, but मैं recorded lecture सारे सुनती हूँ और notes भी बनाती हूँ, so. Okay, good. मोमिना? Yes sir. बाजी तुसी दसो, समझ आई है? हाँ जी आ रही है। तो जी अगर नहीं आई तो मैं पूछ ले आना, तो बड़ा पैड़ा आएगा, मैं दस रहे हैं। नहीं, जब नहीं आएगी बता देंगे। ठीक है। नादिर मॉडल, सलाम अलैकुम सर। वालेकुम सलाम। हाँ जी बहन, समझ आ रही है? जी सर। सारा अनवर, यस सर। जी बाजी कैसी हैं आप? ठीक हैं? यस सर, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का शुक्र। बाजी सर अच्छे हैं कि बुरे हैं? बहुत बुरे हैं। नहीं सर। आगे से हंस रही है। अच्छा, और कौन है जी? भट साहब, भट साहब समझ आ रही है? जी सर। पक्की बात है? जी सर। अगर मैंने दसो तो सही, एक एक्सरे नालों किने फोटो इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होते हैं? फ्रॉम वन एक्सरे फोटो इलेक्ट्रॉन, हां कितने प्रोड्यूस होते हैं? फोटो इलेक्ट्रॉन से 100। और आपने बताया कि जो फोटॉन्स होते हैं वो लैक्स में प्रोड्यूस होते हैं।
वन एक्सरे की बात कर रहा हूँ बच्ची, वन एक्सरे से फोटो इलेक्ट्रॉन कितने प्रोड्यूस होते हैं, 1 केवीपी फॉर एग्जांपल, इफ यू से बजी वन भी काम होते होंगे, वन एक्सरे से आपके 3 to 4 फोटो इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस होते हैं। जी सर। जानेश यस सर। बजी 10 बजे टाइम है लेक्चर का, 10 बजे सर साइन किया हुआ था, बाद में मेरा पैकेज खत्म हो गया। सदके जाऊं मैं आपके हजड़े मेरे स्टूडेंट लेना, अल्लाह मेरे पता नहीं केड़ी सजा दी, मैं तो समझ नहीं आंदी अल्लाह की कसम। अच्छा जी आगे चलते हैं। वो कहता है टू मैक्सिमाइज द कन्वर्जन एफिशिएंसी फ्रॉम द लाइट फोटोन टू द फोटो इलेक्ट्रॉन, लाइट एमिटेड फ्रॉम इनपुट फॉस्फोर शुड मैच द सेंसिटिविटी स्पेक्ट्रम ऑफ फोटो कैथोड। अगर आप लोगों ने पढ़ा हो कि डार्क रूम एक होता है एक्सरेज को डिवेलप करने के लिए, पढ़ा हुआ? जी सर। इसी तरह आपकी जो क्या नाम है, अगर आपने फिजिक्स पढ़ी हो आपकी केसेट की, तो आप वहां पे एक ना लगी होती है स्क्रीन, इंटेंसिफाइंग स्क्रीन बिफोर द फिल्म, उसका पता है? केसेट की मैन्युफैक्चरिंग पढ़ी हुई है? नहीं पढ़ी हुई। नो सर। आपकी जो केसेट होती है उसके अंदर एक इंटेंसिफाइंग स्क्रीन लगी होती है, उसका काम भी सिमिलर इनपुट फॉस्फोर जैसा ही होता है, वो एक्सरेज को कन्वर्ट करती है लाइट में और फिर वो लाइट आपकी जो है वो आपकी एक्सरे फिल्म को एक्सपोज करती है। ठीक है, तो वो जब एक्सरे फिल्म है ना उसका ये ध्यान रखा जाता है कि आपकी इंटेंसिफाइंग स्क्रीन के अंदर से जो लाइट एमिट होगी ना, ठीक है, वो आपकी एक्सरे फिल्म की सेंसिटिविटी को मैच करती है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम यूज कर रहे हैं एक ब्लू लाइट सेंसिटिव एक्सरे फिल्म, क्या अगर हम यूज कर रहे हैं ब्लू लाइट एक्सरे सेंसिटिव फिल्म, तो हम ये बात ध्यान में रखेंगे कि जो इंटेंसिफाइंग स्क्रीन से लाइट एमिट होगी आफ्टर एक्सरे अब्सॉर्प्शन वो मैच करे ब्लू लाइट सेंसिटिव फिल्म को, मतलब यानी कि उसके अंदर से वो लाइट एमिट हो जो ब्लू और वायलेट की रेंज के अंदर हो। ठीक है, इन नैनोमीटर्स आई थिंक इट्स अबाउट समथिंग 200 or 300 नैनोमीटर के बीच में आती है, आई थिंक सो, इस तरह का कुछ है। ठीक है, सिमिलरली वो यहाँ पे कह रहा है कि अगर आप चाहते हैं कि जो लाइट फोटॉन्स इनपुट फॉस्फोर से फोटो कैथोड पे फॉल कर रहे हैं, अगर फोटो कैथोड से आप चाहते हैं कि ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स एमिट हों, ठीक है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि इनपुट फॉस्फोर से जो लाइट एमिट हो रही है फोटो कैथोड उससे हाईली सेंसिटिव हो, मतलब यानी कि ज्यादा से ज्यादा उस लाइट को वो सेंस कर सके। ये पॉइंट समझ आ गया तुम लोगों को? यस सर। ठीक हो। उसके बाद वो कहता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोकसिंग लेंस, सीरीज ऑफ बैंड ऑफ मेटल हैविंग वेरिंग पॉजिटिव वोल्टेज थ्रू व्हिच सर्कुलर इलेक्ट्रॉन बीम मस्ट पास, कैपेसिटी ऑफ पुलिंग द इलेक्ट्रॉन टुवर्ड्स द आउटपुट फॉस्फोर, फोकसिंग रिंग्स इंक्रीजिंग डिग्री ऑफ पॉजिटिव चार्जेस हैज बिकम नैरोड टुवर्ड्स द एनोड, अरेंज्ड एज द इलेक्ट्रॉन्स फोकस्ड ऑन मच स्मॉलर एरिया, प्रोसेस ऑफ फोकसिंग द इलेक्ट्रॉन्स ऑन टू स्मॉल आउटपुट फॉस्फोर इज कॉल्ड मैग्निफिकेशन। ये सारे का सारा मैंने आपको बता दिया। ठीक है, ऊपर सारा समझा दिया कि कैसे वो फोटो इलेक्ट्रॉन्स को उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है, वो साइड से उसको रिपेलिंग फोर्स अप्लाई कर रहा होता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव है साइड पे पॉजिटिव चार्ज है, उससे वो क्या करता है मिनीफाई कर देता है इलेक्ट्रॉन्स को टू स्मॉलर एरिया और फिर क्या करता है आउटपुट फॉस्फोर के ऊपर फॉल करवाता है। ठीक हो गया, चलिए आगे। अच्छा, उसके बाद लगा होता है एक्सीलरेटिंग एनोड, ठीक है, इसकी लोकेशन क्या होती है, नेक ऑफ द IIT मीन्स इमेज इंटेंसिफायर, ठीक है, स्मॉल रिंग ऑफ मेटल फंक्शन अट्रैक्ट एंड एक्सीलरेट द इलेक्ट्रॉन्स टुवर्ड्स द आउटपुट फॉस्फोर, इसके ऊपर चार्ज होता है 25,000 वोल्ट से लेके 30,000 वोल्ट तक, ठीक है, बहुत हाई चार्ज है। उसके बाद क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉन्स एनर्जी 50 to 75 टाइम्स मोर देन दे लेफ्ट इनपुट फॉस्फोर, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स की जो एनर्जी है वो कितनी होती है 50 to 75 टाइम्स ज्यादा होती है एज कम्पेयर्ड कि जब उन्होंने इनपुट फॉस्फोर को छोड़ा था। ठीक है, ट्रांसफॉर्म्ड इनटू लाइट, लाइट में कन्वर्ट होते हैं, द रेशियो ऑफ नंबर ऑफ लाइट फोटॉन्स एमिटेड बाय द आउटपुट फॉस्फोर टू द नंबर ऑफ एक्सरेज ट्रैकिंग द इनपुट फॉस्फोर इज कॉल्ड फ्लक्स गेन। फॉर एग्जाम्पल के 50 एक्सरेज ने स्ट्राइक किया, ठीक है, और उससे कितने फोटॉन्स एमिट हुए, ठीक है, इनपुट फॉस्फोर से, उसके नंबर
और द नंबर ऑफ फोटॉन्स प्रोड्यूस फ्रॉम द आउटवर्ड फॉस्फोर, ठीक है, उन नंबर की जो रेशियो है उसको हम क्या बोलते हैं, फ्लक्स गेन. माहीन कैन यू रिपीट इट फॉर मी प्लीज. सर जो रेशियो है, जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं या नंबर ऑफ फोटॉन्स है जो कि आउटपुट फॉस्फोर में से निकले हैं, एमिट हुए हैं, उनका रेशियो और टू द नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटिंग फ्रॉम द इनपुट फॉस्फोर, इनका जो रेशियो, इसको हम कहते हैं फ्लक्स गेन. अच्छा जी, आउटपुट फॉस्फोर किस चीज से बना होता है? आउटपुट फॉस्फोर आपका बना होता है सिल्वर या जिंक कैडमियम से, ठीक है. इलेक्ट्रॉन्स कन्वर्टेड टू लाइट टिपिकली ओनली 1 inch इन डायमीटर, ठीक है, 1 inch का होता है सिर्फ, मतलब पतली सी लेयर होती है आउटपुट फॉस्फोर की. लाइट इज एमिटेड इन कंसेंट्रेटेड इन ब्राइट, जो लाइट को एमिट करता है वो बहुत ज्यादा कंसेंट्रेटेड और ब्राइट होती है. लाइट पासिस टू द टेलीविजन कैमरा ट्यूब, लाइट वहां से पास करके टेलीविजन कैमरा ट्यूब पे जाती है और आपको एक अच्छा सा इमेज नजर आता है आपके ऑर्गन का जिसको आप इमेज कर रहे हो, ठीक है. माहीन, ये जो आपने बताया मुझे इनपुट फॉस्फोर का रेशियो, इसको जरा लाइन को पढ़ो और समझ के दोबारा मुझे बताओ. द रेशियो ऑफ नंबर ऑफ लाइट फोटॉन्स एमिटेड बाय आउटपुट फॉस्फोर टू द नंबर ऑफ एक्स-रे स्ट्राइकिंग द इनपुट फॉस्फोर इज कॉल्ड फ्लक्स गेन. अब आपको समझ आई है? यस सर, आगे मैंने थोड़ी सी मिस्टेक कर दी थी. मैंने भी कर दी थी. कहां मिलना तुम लोग को ऐसा टीचर जो एक्सेप्टेंस भी दे, ठीक है. वो क्या कह रहा है कि जो आपका लाइट के फोटॉन्स एमिट होते हैं ना, क्या नाम है, आउटपुट फॉस्फोर से, ठीक है, एज कम्पेयर टू रेशियो का किस चीज की ले रहे हैं साथ, वो एक्सरेज कितनी स्ट्राइक कर रही है इनपुट फॉस्फोर के ऊपर, ठीक है, उसका जो डिफरेंस आएगा ना, ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे, फ्लक्स गेन. ठीक हो गया? यस सर. अच्छा जी, कुछ इस तरह से होता है, ठीक है, एक एक्सरे आई उससे थाउजेंड्स ऑफ लाइट फोटॉन प्रोड्यूस हुए फ्रॉम इनपुट फॉस्फोर, ठीक है, उससे आगे उन्होंने क्या किया, फोटो के थोड़ पे जाके स्ट्राइक किया, फोटो के थोड़ से क्या प्रोड्यूस हुए, 50 इलेक्ट्रॉन्स, उन इलेक्ट्रॉन्स ने फिर जाके स्ट्राइक किया आउटपुट फॉस्फोर के ऊपर, इन्हें कन्फाइंड में, वहां से प्रोड्यूस हुए 3000 फोटॉन्स. अब देखो यहाँ कितने प्रोड्यूस हुए थे एक एक्सरे से, 1000, ठीक है, और आगे जाके आउटपुट फॉस्फोर से कितने प्रोड्यूस हुए, 3000. इट मीन्स देयर इज नो सिस्टम रोल. ठीक है, यहाँ से अब देख लो, अब फ्लक्स गेन क्या होगा माहीन, कैन यू टेल मी प्लीज. सर 3000 रेशो 1, यस सर. ठीक है, ये होगा आपका फ्लक्स गेन. इज इट क्लियर बट साहब? ठीक हो गया. अब आगे वो कहता है डिजिटल इमेजिंग कम्युनिकेशन इन मेडिसिन, ठीक है, डाइकॉम जो है, अगर आप क्या नाम है, आपने जो भी जितने भी रेडियोलॉजिकल प्लेसेज है ना, लाइक क्या नाम है, आपका एक्सरे की रिपोर्टिंग है, सीटी की रिपोर्टिंग है, एमआरए की रिपोर्टिंग है, किसी भी चीज़ की रिपोर्टिंग है, वो करनी है रेडियोलॉजिस्ट ने. आपका काम क्या है, आपने करनी है इमेजिंग. अब आपके सिस्टम से रेडियोलॉजिस्ट के सिस्टम पे आपने डाटा कैसे ट्रांसफर करना है, ठीक है, वो ट्रांसफर होता है सॉफ्टवेयर के थ्रू, ठीक है, डिफरेंट नेम्स है सॉफ्टवेयर के, विट्रिया, बीएमएस, वीसीडी, इस तरह करके, ठीक है, उस कम्युनिकेशन सिस्टम को के आपके सिस्टम से रेडियोलॉजिस्ट के सिस्टम पे चला जाए, या फिर बाहर कहीं बैठे हुए कोई रेडियोलॉजिस्ट, ठीक है, ऑनलाइन आपका जो क्या नाम है, वो एक लिंक है सॉफ्टवेयर का सर्वर के थ्रू ओपन करके, ठीक है, आपकी जो इमेजिंग है उसको इंटरप्रेट करे, ठीक है, इस सारे सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, डिजिटल इमेजिंग एंड कम्युनिकेशन इन मेडिसिन मीन्स डाइकॉम, ठीक है. अगर आपसे कोई पूछे कि यार क्या नाम है, आपके जो रेडियोलॉजिकल रेडियोलॉजी सिस्टम है, ठीक है, आपके जो रेडियोलॉजी का सारा सेटअप है, उसके अंदर कौन सा क्या नाम है कम्युनिकेशन सिस्टम यूज किया जाता है, तो यू विल से डाइकॉम, ठीक है. इमेज स्टोरेज के लिए, इमेज स्टोरेज के लिए अब क्या यूज किया जाता है, पैक्स. पैक्स क्या है, पिक्चर आर्काइविंग एंड कम्युनिकेशन सिस्टम, कि पिक्चर को आप आर्काइव में सेव कर लो, ठीक है, आपकी यानी कि जैसे लाइक हार्ड डिस्क और व्हाटएवर, ठीक है, और वहां से आप उसको जैसे हम ड्राइव पे लेक्चर्स अपलोड कर देते हैं, ठीक है, सिमिलरली आप उसको अपनी ड्राइव पे अपलोड कर दो, अपने सर्वर पे अपलोड कर दो, ताकि वहां से बैठ के कहीं अगर कोई बाहर बंदा बैठा हो तो वो वहां से भी आपके सर्वर के थ्रू उसको एक्सेस कर सके, ठीक है. यस सर. अच्छा जी, अब वो कहता है विद इन द फ्लोरोस्कोपिक सिस्टम द इमेजेस डिस्प्लेड इन डिजिटल कार्डियक इमेजेस आर यूजुअली फॉर्मेटेड टू ए नॉमिनल
1024 पिक्सल मैट्रिक्स, ठीक है, आपके जो नॉर्मल फ्लोरोस्कोपी का एंजियोग्राफी है उसके अंदर आपकी जो इमेज है उसका मैट्रिक्स साइज क्या होता है 1024x1024, ठीक है. इन द लेबोरेटरी द इमेजेस आर यूजुअली स्टोर्ड एंड डिस्प्लेड एट फुल रेजोल्यूशन, ठीक है. जब आपकी लेबोरेटरी जो है जहाँ पे लाइक कैथ लैब में आपका प्रोसीजर हो रहा है वहाँ पे जो आपकी इमेज स्टोर होती है ना आपके कंप्यूटर के अंदर, ठीक है, वो इस मैट्रिक्स के ऊपर स्टोर होती है ताकि उसकी रेजोल्यूशन बेटर रहे, ठीक है. बट जब कार्डिक स्टडीज को आप केसेट्स में, केसेट मीन यानी कि जो आप पुरानी केसेट टेप वाली होती थी, ठीक है, उसके बाद सीडीज आ गई, ठीक है, तो वो कहता है कि अगर आप सीडी में स्टोर करना चाहते हो ना अपने इस क्या नाम है पूरे फ्लोरोस्कोपी के वीडियोग्राफिक प्रोसीजर को, ठीक है, तो क्या किया जाता है आपके जो मैट्रिक्स साइज है उसको कंप्रेस कर दिया जाता है 512x512 इमेज फॉर्मेट में. उससे क्या होता है आपकी रेजोल्यूशन थोड़ी पुअर हो जाती है, ठीक है. ये पिक्सल्स वाली बात तो अच्छी तरह समझ आनी चाहिए क्योंकि ये जो माशाल्लाह से हमारे स्टूडेंट्स हैं ये 12 प्रो क्यों लेते हैं पता है तुम लोगों को, क्यों भाई मलाइका 12 प्रो क्यों खरीदती है वाम किडनी बेच के? सर पिक्सल्स के लिए ना ब्लर इमेज नहीं होती. हाँ जी, पिक्चर की क्वालिटी अच्छी आती है, ठीक है, तो इसलिए पिक्सल्स पे सारे आपका डिपेंड कर रहा होता है कि कितने पिक्सल, जितना पिक्सल मैट्रिक्स आपका जितना बड़ा होगा ना, ठीक है, लाइक 1024 को अगर आप 2056 कर दो, ठीक है, तो उतना बेटर आपको रेजोल्यूशन मिलेगा, उतनी ज्यादा आपको डिटेल मिलेगी इमेज के अंदर, ठीक है. दिस फॉर्मेट वॉज स्पेसिफाइड इन द 1995 डायकॉम स्टैंडर्ड सो दैट द मोस्ट स्टडीज वुड फिट ऑनटू अ सिंगल सीडी रोम, ठीक है. ये फॉर्मेट क्यों यूज किया गया था डायकॉम के अंदर, ताकि आपकी एक ही सीडी के ऊपर 3 से 4 पेशेंट्स का डाटा स्टोर किया जा सके. The standard has proven to be acceptable for most purposes over the past 2 decades. ठीक है, ये last 2 decades के अंदर ये system जो 512 वाला develop किया गया था वो successfully run कर रहा है. Image monitor performance can strongly affect the ability to use the images clinically. ठीक है, image आपका जो monitor है जिसके ऊपर screen के ऊपर आपको image show हो रहा है, ठीक है, उसकी picture quality यानी कि जो उसकी picture tube लगी हुई कितने अच्छे material की बनी है इसके ऊपर भी depend करता है कि आपका जो image है वो कितना अच्छे रेजोल्यूशन में शो हो रहा है. लाइक अगर एक आप जैसे एक एलसीडी को आप कंपेयर करो, एक एलसीडी सोनी की है, ठीक है, या सैमसंग की है, एज कम्पेयर टू चाइना कंपनी जैसे चांगहोंग रूबा और टीसीएल, ठीक है, तो उनकी रेजोल्यूशन में जमीन आसमान का फर्क होता है, ठीक है. सिमिलरली एक एंड्रॉयड फोन जो कि चाइना कंपनी का मैन्युफैक्चर्ड है और एक फोन जो सैमसंग का मैन्युफैक्चर्ड है उनके भी डिस्प्ले के ऊपर जमीन आसमान का फर्क होता है इन कलर्स, इन टचिंग, ठीक है. तो इसी तरह आपका अगर मॉनिटर अच्छे मटेरियल का या मॉनिटर की स्क्रीन पिक्चर ट्यूब अच्छे मटेरियल की मैन्युफैक्चर नहीं है, अच्छा मैन्युफैक्चर नहीं है उसका, तो आपको जो क्लिनिकल इमेज है उसकी रेजोल्यूशन पुअर मिलेगी और उसके डायग्नोसिस में हेल्प आउट नहीं करेगी, ठीक है, क्योंकि आपकी जो अनोमली है वो पुअर रेजोल्यूशन की वजह से पिकअप नहीं होगी, ठीक है. प्राइमरी डायग्नोस्टिक वर्क स्टेशन रिक्वायर पीरियोडिक फॉर्मल टेस्टिंग टू श्योर मैक्सिमम परफॉर्मेंस, ठीक है. जितने भी वर्क स्टेशन हैं, वर्क स्टेशन मीन जो आपके मॉनिटर स्क्रीन हैं, ठीक है, उनको क्या नाम है उनकी परफॉर्मेंस चेकिंग की जाती है कि आइदर दे आर वर्किंग एट देयर मैक्सिमम और नॉट, ठीक है. यहाँ तक अब किसी का कोई सवाल है पिद्दी सा लेक्चर सा आज का, कोई किसी को मसला हो बीच में? नो सर. वो जो आधे घंटे वाला स्टूडेंट था वो तो बड़ा खुश हो गया होगा कि सर ने घंटे का लेक्चर आधे घंटे में आज फिर खत्म कर दिया. हाय हाय कितना मैं अच्छा हूँ बच्चों की मैं उम्मीदों पर पूरा उतरता हूँ. किसी का कोई सवाल? अमीर हमजा. Yes, sir. यार अच्छा मैं अब सीरियस नोट में मेरी बात सुनो, मेरा ना कोई फायदा है ना मेरा कोई नुकसान है, मैंने तो पढ़ाना ही पढ़ाना है, ठीक है. फायदा नुकसान तुम लोगों का है. कल को तुम लोग मार्केट में जाओगे ना तो तुम लोग वहां जाके अगर ब्लंडर मारोगे ना, ठीक है, तो उन्होंने कहना पता नहीं कहाँ घटिया इंस्टीट्यूट से पढ़ के आए. फिर उसके बाद जब वो पूछेंगे ना कि भाई किस टीचर से पढ़ के आए, तुम लोगों ने कहना सर रुमान से पढ़ के आए, तो उन्होंने फिर सर रुमान पे लानते भेज दिया कि कैसा घटिया बंदा उसने पढ़ाया ही नहीं सही. तुम लोगों की मेहरबानी, अपनी इज्जत भी सेव करो और मेरी भी थोड़ी सी सेव कर लेना कि कल को तुम लोग मार्केट में जाओ तो तुम लोग तड़ेले से कह सको हाँ भाई हमें एनजीओ आती है, हमें किसी बंदे के पुत्र ने पढ़ाई है, ठीक है. तो तुम लोगों की मेहरबानी. शहीर. यस सर. सर मैं सही कह रहा हूँ कि गलत कह रहा हूँ? सर आप हमेशा ही सही कहते हैं. चलो अब मखनलान आ गए. मेरी एक बात याद रखना हमेशा, तुम लोग को पता है कि प्राइवेट इंस्टीट्यूट और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट के बच्चों का मुकाबला क्यों नहीं होता? सबसे बड़ा रीजन उनकी बैकएंड पे क्या होता है? इवन आप अपने यूएमटी में ही देख लो, आपके ऑलमोस्ट 95% फैकल्टी जो है ना वो गवर्नमेंट ग्रेजुएट
ठीक है, उसकी सबसे बड़ी रीजन क्या है कि हम लोग ना अपने ओन पे पढ़ते हैं, हमें कोई पढ़ाने वाला नहीं होता, हमने जो भी पढ़ा होता है ना खुद बुक्स खोल खोल के इधर उधर से सीनियर से पूछ जूनियर से पूछ पेपर उठा ये कर वो कर, आप लोगों को स्पून फीडिंग की जाती है, आप लोगों को अपने ओन पे करना नहीं आता। इस वजह से जब आप मार्केट में आते हो ना तो हम लोगों को तो रगड़े लगे हुए होते हैं, ठीक है, यहाँ पे आप फेल हो रहे हो, आप टीचर को कहते हो सर मेहरबानी मेरी स्कॉलरशिप रह गई, मैडम मेरी स्कॉलरशिप रह गई है, वो मेरे घर के हालात, हमें तो ये नहीं पता होता, पहली बात हमें पढ़ाता कोई नहीं है, ठीक है, लाइक हमारे मैं पढ़ाऊँ मेरे लेक्चर्स होते थे HODs के पास, ठीक है, उनके दरवाजे के बाहर जाकर खड़े रहना सर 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 45 मिनट खड़ा करके ना वो आखिरी 15 मिनट में कहते थे बेटे आज मैं ना बिजी हूँ आप जाएं, ठीक है नेक्स्ट लेक्चर लेंगे, इस तरह करके खड़े रह रहे कि उसके बाद फिर जलील होना, ठीक है, अगर कोई 25 लेक्चर है ना पूरे साल में 25 में से उन्होंने लेक्चर लेने 5, ठीक है, उन 5 लेक्चर में जितना कवर हुआ ठीक है, जितना नहीं हुआ बात खत्म, बाकी हमने खुद ही कवर करनी जो भी हमारी कोर्स आउटलाइन। फिर उसके बाद हमारे जी होते हैं बोर्ड के एग्जाम, मतलब यानी कि जैसे आप लोगों का तो मैं पढ़ा रहा हूँ तो मैंने एग्जाम लेना है, ठीक है, हमारा सिस्टम होता है SCP की तरह का, पढ़ाया किसी ने एग्जाम लेना किसी और ने, ठीक है। अब UHS में क्या होता है 6 जगह से एग्जाम बनता है, फिर UHS के अंदर वो 6 एग्जाम आते हैं, वो पेपर हर किसी के पेपर में से डिफरेंट क्वेश्चन उठा के एक नया पेपर कंपाइल करते हैं UHS वाले, ठीक है, मतलब ना हमें पता किसने बनाना है ना किसने चेक करना है, ठीक है, कुछ भी नहीं पता होता, और ये भी नहीं पता कि पेपर आना किधर से, 3-4 बुक्स का पता होता है कि भाई इन 3-4 बुक्स में से आना। तो मेहरबानी अगर तुम लोग को ये चीज प्रोवाइड की जा रही है ना कि तुम लोग को सब कुछ तुम्हारे हाथ में पकड़ाया जा रहा है तो एटलीस्ट उसको पढ़ना, पैसे लगा रहे हो तो काइंडली उन पैसों को ना यूज में लेके आओ, ठीक है, कल को एटलीस्ट ना तुम्हारे माँ बाप को रिग्रेट हो ना तुम लोग को रिग्रेट हो कि यार हमने जाया कर दिया, ठीक है, नहीं तो जितने तुम लोग डिग्री के पैसे लग रहे हैं ना लिटरली, मैं अगर मुझे कोई कहे ना, मुझे कोई पहले भी कहता ना जब मैंने FSC की थी मैं तो तब भी कहता था, मुझे कोई कहता ना मेरी तो डिग्री पे पैसे ही नहीं लगे, अगर इतने पैसे लग रहे होते ना मैं उसी टाइम से अपना बिजनेस स्टार्ट कर लेता, मेरी 4 साल की डिग्री 80,000 में हुई है, ठीक है, अगर मेरी डिग्री पे 12 लाख लगना होता ना तो मैंने अब्बा जी को कहना था भाई मैं तो करूंगा बिजनेस मुझे तो नहीं पढ़ना। तो इसलिए अगर आप लोगों के पेरेंट्स आप लोगों पे इन्वेस्ट कर रहे हैं ना तो काइंडली उनको भी थोड़ा रिवॉर्ड पे करो, ठीक है। मैं क्यों खुश होता हूँ मलाइका से माहीन से उससे क्या नाम है जो एक और तीसरी बच्ची है, लाइक अगर उनके अम्मा अब्बा उन पर इन्वेस्ट कर रहे हैं ना तो बच्चे उनको पे बैक भी कर रहे हैं, और यही चीज आपके पेरेंट्स के लिए लिटरली इनफ होगी कि यार आप लोग उनको ना अच्छा पे बैक कर रहे हो, उनको आपकी कमाइयों से नहीं है, वो इस बात भी बड़े खुश होंगे कि यार ये बहुत अच्छा पढ़ रही है हमारी बेटी, हमारा बेटा बहुत अच्छा पढ़ रहा है। तो अल्लाह का वास्ता तुम लोगों को अपने ऊपर ही एहसान कर लो, किसी और के ऊपर एहसान ना करो, कल को मार्केट में जाके अगर किसी को बोलोगे ना कि हाँ भाई हमें आता है काम तो तुम लोगों की वर्थ बनेगी, किसी और की नहीं बननी, ठीक है। और ये बातें तुम लोगों को कोई नहीं बताएगा, कोई भी नहीं बताएगा, ये मुझसे लिखवा लो तुम लोग, मेरा तुम लोगों को सारी बातें बताने का ये मकसद नहीं है कि मैं तुम लोगों को कोई क्या नाम है गुस्सा कर रहा हूँ या डिग्रेड कर रहा हूँ या व्हाटसोएवर कुछ भी नहीं, मेरा ये बातें बताने का सिर्फ ये मकसद है कि काइंडली थोड़ा सा चिल आउट करो। मैं बहुत चिल आउट करता था पहले भी, ठीक है अभी भी करता हूँ, बट हर चीज का टाइम होता है। मैंने पढ़ना होता था दिसंबर जनवरी फरवरी 3 महीने, 3 महीने मेरा कोई किसी से कोई कॉन्टेक्ट नहीं होता था, मैं घर पर रहता था नमाजें पढ़ता था और बस साथ स्टडी करता था बस, बाकी जो मेरे 9 महीने थे होते थे ठीक है उन 9 महीनों के अंदर मैंने फुल चिल आउट करना होता था, ठीक है। तो चीजों को टाइम के अकॉर्डिंग लेके चलो, चिल आउट करो, चिल आउट के बगैर कभी भी अच्छी स्टडी नहीं हो सकती है, मेरी बात याद रखना। ये जो बंदे किताबी कीड़े बने रहते हैं ना उनको दुनिया का कुछ नहीं पता होता, हमेशा एक कामयाब बंदा वो होता है जिसके पास अच्छी स्टडी हो और अच्छा नॉलेज हो, ठीक है। अच्छी स्टडी कभी भी आपको एक सक्सेसफुल पर्सन नहीं बना सकती जब तक आपको दुनिया के साथ चलना नहीं आएगा। समझ आ रही है मेरी बातें कुछ कुछ? जी सर। यस सर। इसमें मेरा कोई फायदा नहीं है भाई, हमने तो जो कर कर के करना था वो कर लिया हुआ है, काफी कुछ सीख लिया हुआ है, अभी भी सीख रहे हैं आगे भी सीखेंगे, लेकिन हम लोग एक जगह पे आ चुके हैं। तो मेहरबानी अपने साथ जरा थोड़ा सा रहम करो और पढ़ो। मुझे मेल करना सारा जो भी आपको क्वेश्चन है।
ठीक है ओके बच्चों जा सकते हो आप लोग, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़ सर, अल्लाह हाफिज़ सर, अल्लाह हाफिज़ सर।